दोस्तों नमस्कार, सुप्रभात। स्वागत है दोस्तों आप सभी लोगों के हमारे YouTube चैनल आकाश हेल्थ केयर सेंटर में। और मैं हूं आप सबका दोस्त डॉक्टर जेके सिंह। आज का विषय है चित्रक हरितकी। चित्रक हरितकी एक आयुर्वेदिक औषधि है जिसका उपयोग बार बार सर्दी और जुकाम होने वाले पेशेंट को करना चाहिए, या पुराने खांसी, पुराने दमा, पुराने ब्रोंकाइटिस, सीने से आवाज आना, सीने को भारी होना, कफ का ज़्यादा निकलना, चिपचिपा और गाढ़ा कफ निकलना, सफ़ेद कफ निकलना, ये उनके लिए यह दवा वरदान है। ये उन भाई के लिए नहीं है जिसे बुखार हो, पीला या हरा बलगम निकलता हो। इस दवा को उपयोग उन भाई को नहीं करना चाहिए। ये बंद नाक को खोलता है, फेफड़े के सूजन को दूर करता है, नाक से सूंघने की क्षमता को बढ़ा देता है, पेट के प्रॉब्लम, गैस, अफरा, मंदाग्नि को दूर करता है, भूख को बढ़ा देता है, सांस लेने की प्रक्रिया को ठीक कर देता है, सांस आसानी से आने लगता है, बंद नाक को खोल देता है। दोस्तों, इस दवा को छोटे बच्चे या बुजुर्ग पेशेंट, गर्भवती महिला को अपने डॉक्टर के सलाह से लेना चाहिए। दवा का डोज 2 ग्राम दवा सुबह और शाम खाना खाने के बाद लेना चाहिए। दोस्तों, अधिक जानकारी हेतु हमारे नंबर पे कॉल कर सकते हैं, कॉल करें या हमसे मिल सकते हैं। अगर हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट करके बताएं कि आप लोग इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।